हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मेरे पास HP का है लैपटॉप, ये एक्लेस वाला जो बोलते हैं HP G4 पवेलियन। इसमें बोर्ड पड़ा हुआ था, देख सकते हैं G4 पवेलियन का लिखा हुआ है। इसमें बोर्ड पड़ा हुआ था i3। इसमें प्रॉब्लम आ रही है कीबोर्ड की, वो करने USB पोर्ट की। USB पोर्ट नॉट वर्किंग है इसमें। इसके बारे में आपको बताएं, ऑन करके भी दिखाते हैं। PC को ऑन किया मैंने। लैपटॉप तो मेरा ऑन हो गया, मगर ये माउस जब लगाते हैं इसमें लाइट नहीं आ रही है। इसे कैसे फाइंड आउट करूँगा, इसके बारे में आपको हम डिटेल में बताएंगे। मैंने ओपन पहले से ही कर लिया था लैपटॉप, इसलिए टाइम कम लगे, समय की बचत हो आपकी भी मेरी भी। वीडियो पूरा देखिएगा। इसे हटाना है कनेक्टर को। कनेक्टर को हटा दिया मैंने। डिस्प्ले जैक को हटाना होगा। दोस्तों, वाईफाई कार्ड को हटाना होगा। मैंने वाईफाई कार्ड नहीं हटाया था। ला के दो धीमे से निकालना होता है DC कनेक्टर को। निकल गया। ये बोर्ड बाहर निकाल लिया, इसी में हटा के रख देते हैं। ये बोर्ड मेरे सामने आ गया। ये पहले से देखो कितना गंदा दिख रहा है बोर्ड। एक तो मिट्टी, धूल मिट्टी बड़ी हुई है। सफाई करना होगा। कभी कभी ऐसा होता है कचड़े से भी ये फॉल्ट आ जाता है। मगर अभी देख रहे क्या हो रहा है इसमें। अच्छी तरीके से साफ कर लेना होगा। इसमें कार्बन भी बहुत लगा हुआ है DC में। PC फोर्ड में वही DC एक ही होता है। कह दिया मैं, DC मगर अलग होता है। इससे हम क्या करेंगे, सबसे पहले कोई कनेक्टर आपके पास हो तो आप भी लगा लेना। कनेक्टर कहाँ पे मेरा कनेक्टर? दूसरे बोर्ड में लगा हुआ था, निकाल दिया मैंने कनेक्टर को। कनेक्टर लगाया मैंने, DC से लगा दिया। मदरबोर्ड में इसमें एक फॉल्ट और है दोस्तों। 3 ये ऐसी होती है, ये वाली 125 लगी होती है। ये इसमें डैमेज है, इसलिए ये सिस्टम अभी DC लाइट नहीं चल रही है इसकी। देख सकते हैं। ये क्या करना होगा मुझे, बैटरी की जो लगाते हैं तो लाइट जल जाती है, जैसे कि देखने देना। मुझे पैसा कम मिलेगा, इसलिए हम कम ही काम करें। देख सकते हैं।
लाइट नहीं जल रही है, देख लीजिएगा। डीसी को लगाते हैं। लाइट चल जाएगी। यहाँ से ऑन करना होगा पीसी को, ऑन हो गया। मल्टीमीटर को ऑन करके इसके वोल्टेज चेक करना होगा। इस पर देख लेना, मल्टीमीटर को देखना। 4 वोल्ट आना चाहिए। यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं, देख लीजिए। किसी पर वोल्टेज नहीं मिल रही है मुझे। इसकी जो सुविधा अच्छी लगी होती है, ये देख रहे हैं आप। ये आपको देखा U23 इससे चेंज करना होगा। कोई बोर्ड आपकी पड़ा हो, चेंज कर सकते हैं। तो दीदी से बताए पे थे, देखिए जरा। ये मेरे साथ दोस्तों बोर्ड रखा हुआ है। डिब्बा एक स्क्रैप बोर्ड है, ये डेड बोर्ड। दूसरा इसी का, इसमें एक आईसी लगी होती है, वो आईसी हम निकाल के इसमें लगाएंगे, इस बोर्ड में। इसके बारे में हम आपको डिटेल दिखा रहे हैं। ये जो आईसी लगी है, इसकी आईसी निकाल के इस बोर्ड में लगाना होगा। मेरा इसी बोर्ड देखना काम करने लगेगा। मीटर से चेक करके दिखाई दिया, वोल्टेज नहीं बनने थे। लगे करो, काम कर दो। तुम जो अपनो काम अपने रोक दो, बाई में लग जाओ। हम कितनी देर बाद आवे? आधे घंटे। आधा घंटा बाद। ओके मिले? पेमेंट करके लाइयो।
हैं पेमेंट कर लियो। पेमेंट पूरी नहीं होती है 100-150 की तो बात अलग हो जाती है। हाँ 100 रुपये जो कुछ हमारी दुकान में खबर ही देनी है तुमने मान लो चेक कर ही चुके हो। इसे आराम से लगाना होगा दोस्तों, देख लीजिए किसी में हम कहीं है कितने डिस्प्ले जल्दी दोस्तों इस साइकिल को लगा दिया मैंने, छोड़ आया लगा दिया हुआ कुछ। भैया बैठे मतलब 1260 रुपये तो खरीद एक दिल्ली की डीसी को लगा दिया मैंने, डीसी की इसकी लाइट नहीं जलती, वही समस्या देख लिया फिर भी ये दोस्तों। अब क्या करना है, मुझे बैटरी को लगाना होगा, उसके बाद ऑन होगा ये बोर्ड। देख लाइट आ चुकी है। ये मैंने बोर्ड को ऑन किया। मुझे सबसे पहले वोल्टेज चेक करना होगा कि दिख रहे आ रहे हैं नहीं। वोल्टेज मेरा दिखने लगा। ब्लूटूथ में शो कर रहा है दोस्तों। ये तो जाने मैंने कीबोर्ड भी लगा दी, माउस लगा के दिखा रहे, लाइट आ रही है इसमें। कीबोर्ड मेरा 100% हो गया। इसे मुझे पैक करके चेक कराना होगा। दोस्तों मेरे चैनल पर नए हो, मेरा वीडियो देख लीजिए, अच्छा है लगा हो तो मेरे शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिएगा।